इसमें साइड वाला सेंसर है कि नहीं, दूसरे इस साइड में ये वाला, ये माइक है, कैमरा माइक दोनों एक नहीं है। मैं सोच रहा था इसका लेमिनेशन कराऊँ। ये भर के गाँव जाने के बाद फिर शहर आने का मन ही नहीं करता। अब शहर आ गया तो फिर गाँव जाने का मन नहीं करता। फिर इसको लेके जाए तो फिर रखने की प्रॉब्लम हो जाती है, बाहर कहीं कहाँ लेके डोले इसको। गाँव में नहीं तो बाहर घूमने भी जाए तो इसलिए फिर अब तो क्या, आज इसको लेमिनेशन कराऊँगा, उधर जाऊँगा मैं, वासुदाम की तरफ जाऊँगा।